हाय एवरीवन। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में जो नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में स्पेशली नॉर्सेट में बार बार पूछा जाता है, ब्रेथ साउंड्स। इस वीडियो के एंड तक आपको सारे नॉर्मल और एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड एकदम क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स। पहला है वेसिकुलर ब्रेथ साउंड। ये सबसे कॉमन होता है, पूरे लंग फील्ड पे सुना जा सकता है। सॉफ्ट लो पिच और इंस्पिरेशन लॉन्ग होता है इसमें एक्सपिरेशन से। सेकेंड वन इज ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड्स। ये ट्रैकिया पर सुना जाता है, लाउड और हाई पिच्ड होता है। यहाँ एक्सपिरेशन ज़्यादा लॉन्ग होता है इंस्पिरेशन से। थर्ड वन इज ब्रोंको वेसिकुलर ब्रेथ साउंड। ये मेनली ब्रोंकाई पर सुना जाता है, इसे फर्स्ट और सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस पर सुना जा सकता है। इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन दोनों ऑलमोस्ट इक्वल होते हैं। फोर्थ वन इज ट्रैकियल ब्रेथ साउंड। ये सिर्फ ट्रैकिया पर सुना जा सकता है, बहुत लाउड और हार्श होता है। इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन इक्वल होता है पर एक्सपिरेशन थोड़ा ज़्यादा लाउड होता है। नाउ एडवेंटिशियस या एबनॉर्मल साउंड्स। पहला है क्रैकल्स या रेल्स। ये मेनली इंस्पिरेशन में सुनाई देते हैं। इसके दो टाइप्स होते हैं, फाइन एंड कोर्स। फाइन क्रैकल्स हाई पिच्ड होते हैं, शॉर्ट होते हैं और इंस्पिरेशन की ड्यूरिंग सुनाई देते हैं। सीन इन न्यूमोनिया, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर एंड पल्मोनरी फाइब्रोसिस। अब कोर्स क्रैकल्स लो पिच्ड होते हैं, बबलिंग और रंबलिंग साउंड होते हैं। सीन इन ब्रोंकाइटिस एंड पल्मोनरी एडिमा। व्हीजेस ये कंटिन्यूअस हाई पिच्ड होते हैं, म्यूजिकल साउंड जैसे होते हैं। मेनली एक्सपिरेशन में सुनाई देते हैं, विस्लिंग साउंड होती है इनकी। हमेशा एयरवे की नैरोइंग की वजह से आता है। सीन इन अस्थमा या सीओपीडी। द नेक्स्ट वन इज रोंकाई। लो पिच्ड होते हैं, स्नोरिंग या गर्गलिंग टाइप साउंड होता है। कफ करने पर क्लियर हो जाता है। सीन इन क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। स्ट्राइडर बहुत लाउड और हार्श होता है, मोस्टली इंस्पायरेशन के टाइम सुनाई देता है। ये हमेशा अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन का साइन होता है। सीन इन क्रूप, एपिग्लोटाइटिस एंड लेरिंजियल एडिमा। प्लूरल रब या फ्रिक्शन रब साउंड। ड्राई, ग्रेटिंग या क्रीकिंग साउंड होती है। इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन दोनों में सुनाई देता है। सीन इन प्लूराइटिस एंड अर्ली प्लूरल इफ्यूजन। तो दोस्तों, ये थी ब्रीदिंग साउंड्स के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपके नॉर्सेट और अदर नर्सिंग एग्जाम्स में मदद करेंगे। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको अगला टॉपिक कौन सा चाहिए। और अगर आपको कुछ समझ में ना आया हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम्स।